गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, आई होप ऑल ऑफ यू आर वेरी वेल एट योर होम। वंस अगेन वेलकम बैक ऑन दिस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म एंड फ्रॉम टुडे वी विल स्टार्ट न्यू चैप्टर एरिया रिलेटेड टू सर्कल बिकॉज आई हैव कंप्लीटेड ट्रिगोनोमेट्री इन माई सेक्शन ऑफ क्लास 10 एंड आई डोंट नो हाउ मेनी एक्सरसाइज ऑफ पर्टिकुलर चैप्टर हैव कंप्लीटेड येट इन योर पर्टिकुलर सेक्शन। ओके, so let's begin. Today's topic is circle. So first of all we will describe the terms related to circle. Okay, terms related to circle. So first of all, what is circle? Circle is nothing but the collection of points. Okay, the collection of points on the plane which has constant distance from a fixed point is called circle. Okay, listen carefully. What is circle? The collection of points on plane which has constant distance from a fixed point is O. Okay, center. The collection of points on plane which has constant distance from a fixed point is called circle, and fixed point is center of circle, and constant distance is radius of circle. Okay, now circle divide the plane into three part: outside the circle, on the circle, and inside the circle. Okay, division of plane by the circle. It can be categorized into three part. Circle can divide the plane into three parts: interior of circle, number two, on the circle means this boundary. Actually this boundary is called the circle. Okay, and the third point is exterior of circle. For example, suppose here I am writing a point P, Q and R. So P is inside the circle, Q is on the circle, and R is outside the circle. Or you can say P is interior of the circle. P is the point which is interior of the circle, Q is on the circle, and R is exterior of the circle. Okay, now the next term. Is chord. Chord. What is chord? The line segment join the two point of the circle is called chord. The line segment which join two point of the circle is called chord. The line segment which join two points of the circle is called chord. Okay,
cord is also known as jiva in Hindi. Okay. You may discuss with your parent. Now, listen. What is diameter? Diameter is also a type of cord, but this one is longest cord which is passing through the center of the circle. What is diameter? The longest cord which passes through the center of circle. The longest cord which passes through the center of the circle is considered as diameter. Do you know diameter has also a relationship with radius? Diameter is twice of radius. It means D is equal to 2R. Okay. D is equal to 2R. So these are the terms, okay, which is related to circle. Some more terms we will discuss, like arc of the circle. Okay. What is arc of the circle? Okay, listen carefully. Arc of the circle, as I told you, circle is nothing but the circumference, means this boundary is known as circle. Okay, if you will consider any part of this circle, for example, suppose this is the circle and I am giving the name here O, A, B, P and Q. Okay. So you can see here AB is not a whole circle. AB is just a part of the circle. Okay. So what is arc? The part of circle is arc. Okay. यानी सर्कल का टुकड़ा आर्क होता है या इस कॉल्ड आर्क, आर्क कहलाता है, इस कॉल्ड आर्क, ठीक है, या एन आर्क. बट देयर आर टू टाइप ऑफ आर्क, वन इज मेजर एंड वन इज माइनर. ओके, सपोज यू आर गोइंग टू रिप्रेजेंट आर्क लाइक दिस ए बी. ओके, वेन एवर यू विल शोज any arc, then you need to draw this type of curved line on the top of the AB. ठीक है, but listen carefully. AB क्या major या minor arc को दर्शा सकता है? बिल्कुल नहीं. आप देखें, आपसे पूछा जाए कि AB क्या है, minor arc है या major arc है, तो आप नहीं बता पाएंगे, क्योंकि ये major arc को भी represent कर रहा है और minor arc को भी. Okay. इसीलिए आर्क को रिप्रेजेंट करने के लिए कम से कम 3 पॉइंट्स की ज़रूरत है. तो यहाँ पे व्हाट इज माइनर आर्क, यानी छोटा आर्क, डेफिनेटली ए पी बी. ओके, एंड द मेजर आर्क ए क्यू बी. ओके, आई होप ऑल ऑफ यू हैव अंडरस्टूड दिस term. What is arc? Arc is nothing but the part of the circle. Okay. Now, the next point is circumference. Listen carefully. What is circumference of the circle? Circumference is also considered as perimeter.
perimeter of circle. Okay. What is circumference? This is very easy. The total length of the boundary of the circle is called, the total length of the circle is called circumference. Okay. The total, yani the complete length of the circle. Okay, the complete length of the circle is called circumference. मैं बहुत बड़ा बड़ा डेफिनेशन नहीं लिखवा रहा हूँ, आपको बस समझाने के लिए छोटी छोटी बातें हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक रिलेशन है, इसको आप ध्यान रखेंगे कि सरकमफ्रेंस होता क्या है। सरकमफ्रेंस इज इक्वल टू 2πr, बट ये किस तरीके से इजाद में आया या वजूद में आया, तो इसमें ध्यान दें, ये प्रैक्टिकल अप्रोच है। प्रैक्टिकल अप्रोच, किसी मैथमेटिशियन ने क्या किया होगा, एक थ्रेड या एक रस्सी ली होगी और उस रस्सी का एक पॉइंट फिक्स कर दिया होगा, ओके। और दूसरे पॉइंट से उसने एक सर्कल का फॉर्मेशन किया होगा, फिर इसके बाद इस पूरी बाउंड्री की लंबाई उसने मेज़र की होगी, जैसे भी मेज़र की हो, और साथ में उसने इस डायमीटर की लंबाई मेज़र की और इन दोनों का रेशियो निकाला, ओके। इन दोनों का क्या निकाला, रेशियो, रेशियो ऑफ द सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल एंड द डायमीटर ऑफ द सर्कल, और इसको सिंप्लीफाई किया तो उन्होंने पाया कि इसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेट क्या आ रही है, 22/7। इसी तरीके से, क्योंकि ये पहली बार थे तो एक और बार उन्होंने ट्राई किया, इस बार किसी और लेंथ की सर्कल को लिया, ठीक है, रेडियस को लिया और उससे एक सर्कल का फॉर्मेशन किया। फिर यहाँ पर भी सेम काम किया, डायमीटर को मेज़र किया, सर्कमफ्रेंस को मेज़र किया यानी इसके बॉर्डर को मेज़र किया और दोनों को सिंप्लीफाई किया लाइक दिस, जो भी वैल्यू रही हो सी और डी की, तो उन्होंने पाया कि इसकी भी वैल्यू अप्रॉक्सीमेट 22/7। फिर और क्यूरियोसिटी आई, एक बार और उन्होंने जो है कि किसी और लंबाई की रस्सी ली, एक और सर्कल का फॉर्मेशन किया, उससे डायमीटर मेज़र किया, सर्कमफ्रेंस, और यहाँ पर भी उन्होंने सर्कमफ्रेंस और डायमीटर का रेशियो पता किया तो अप्रॉक्सीमेट 22/7, जिससे ये सिद्ध हो जाता है कि सर्कमफ्रेंस और डायमीटर का जो रेशियो है वो कॉन्स्टेंट है, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पर ये फॉर्मूला ड्राइव्ड हुआ, जैसे द रेशियो बिटवीन सरकम फ्रेंस एंड डायमीटर इज कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट, ओके। और वो कॉन्स्टेंट क्या है, पाई है। सो इट मीन्स सर्कमफ्रेंस बाय डायमीटर इज इक्वल टू पाई, और यू मे राइट सर्कमफ्रेंस इज इक्वल टू पाई डी, बट ऑल ऑफ यू नो व्हाट इज डी, डी इज ट्वाइस ऑफ द रेडियस, सो यू मे राइट 2πr। अभी मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि सर्कमफ्रेंस 2πr कैसे होता है, ओके। नाउ कम फॉर द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज एरिया ऑफ द सर्कल। हाँ, वन मोर थिंग, समटाइम क्वेश्चन पूछ देता है फाइंड द सर्कमफ्रेंस ऑफ सेमी सर्कल। सो सेमी सर्कल, ये सारी चीज़ें हम लोग क्वेश्चन करते हुए समझेंगे, ओके। लास्ट टॉपिक समझते हैं फर्स्ट एक्सरसाइज के लिए, दैट इज एरिया। व्हाट इज एरिया ऑफ द सर्कल, एरिया ऑफ सर्कल, द रीजन ऑफ द प्लेन बाउंडेड बाय द सर्कल इज कॉल्ड द एरिया ऑफ द सर्कल, ओके। द रीजन या हाँ द रीजन या द अमाउंट ऑफ द प्लेन, द अमाउंट ऑफ प्लेन
which is enclosed by circle is called area of circle. ओके okay. और एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है भाई? एरिया ऑफ सर्कल पाई आर स्क्वायर, एरिया ऑफ सर्कल पाई आर स्क्वायर. ओके, लेकिन ये किस तरीके से आया या ये किस तरीके से पता किया गया, इसको भी समझते हैं. ये भी एक प्रैक्टिकल अप्रोच था. जैसे हम लोगों को मालूम है सर्कल को कितने टुकड़ों में बांटा जा सकता है मैक्सिमम, तो 360 पार्ट्स में इसे डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है, 360 पार्ट्स. ओके, और हर पार्ट ए 1 डिग्री यानी एंगल कहलाता है. हर पार्ट क्या कहलाएगा? 1 डिग्री. अब इसके बाद ध्यान से समझना है, तो किसी मैथमेटिशियन ने इसके बहुत ज़्यादा टुकड़े किए होंगे. ओके, और उस टुकड़े को कुछ इस तरीके से अरेंज किया होगा. ये प्रैक्टिकल अप्रोच है, कुछ इस तरीके से अरेंज कर दिया होगा. चूंकि यहाँ पर फिगर में आपको ये बड़ा दिख रहा होगा, बट ये काफी बारीक टुकड़ों में जो है ये अप्रोक्सीमेट आपको पैलोग्राम की तरह दिखेगा. पैलोग्राम, और व्हाट इज़ द एरिया ऑफ पैलोग्राम? लिसन, हमें मालूम है कि इसके बीच का जो डिस्टेंस होता है, कि सर्कल के पॉइंट और सेंटर का जो डिस्टेंस होता है वो हमेशा रेडियस होता है. तो इस पैलोग्राम की हाइट को हम लोग मान लेते हैं आर. ओके, और बात आती है बेस की, तो बेस आप कैसे कंसिडर करेंगे? तो आप देख सकते हैं जो कर्व्ड लाइन है ये ऊपर भी हाफ है और नीचे भी हाफ है. तो इस हाफ और हाफ को मिलाया जाएगा तो ये क्या बनेगा? एक कंप्लीट सर्कल. और सर्कल का सर्कमफ्रेंस क्या होता है? 2πr. ओके, तो 2πr, तो 2πr का हाफ ऊपर और 2πr का हाफ नीचे, तो 2πr का मतलब पाई आर. ओके, तो इसकी लंबाई क्या होगी? हाफ ऑफ 2πr, हाफ ऑफ 2πr विच इज पाई आर. अब आप सभी को मालूम है एरिया ऑफ पैलोग्राम बेस इनटू हाइट. एरिया ऑफ पैलोग्राम बेस इनटू हाइट. ओके, सो व्हाट इज बेस? बेस इज हाफ ऑफ द सर्कमफ्रेंस, दैट इज पाई आर. एंड व्हाट इज हाइट? हाइट इज आर. सो देयरफॉर द एरिया ऑफ पाई आर स्क्वायर. ओके, इस तरीके से ये प्रैक्टिकल अप्रोच के थ्रू एरिया पता किया गया. ओके, आई होप ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड अबाउट दिस टॉपिक. नाउ समटाइम क्वेश्चन विल आस्क टू फाइंड द सर्कमफ्रेंस ऑफ सेमी सर्कल, क्वाड्रेंट, और एरिया ऑफ सेमी सर्कल, एरिया ऑफ क्वाड्रेंट. तो इन दैट सिचुएशन व्हाट वी हैव टू डू? सो लिसन, एज आई टोल्ड यू, एनी सर्कल कैन बी डिवाइडेड इंटू 360 पार्ट्स. ओके, 360 पार्ट्स. सपोज समवन विल आस्क टू यू, सपोज दिस इज ए टाइप ऑफ चॉकलेट एंड आई एम गोइंग टू डिवाइड इट इंटू 6 पार्ट एंड 1 पार्ट हैज़ कंज्यूम्ड बाई एनी पर्सन. ओके, सो इन मैथमेटिक्स टर्मिनोलॉजी वी कैन कंसिडर 1/6 part has eaten by someone, has eaten by someone. Okay, it means fraction can be written as part by whole part, whole part. Okay, part by whole part. Similarly, suppose we have and suppose I have ₹500 in my pocket and I am going to give some amount of this rupees to someone and I says to someone ki I will give you 1/5 part of ₹500.
So how can we find 500 into 1/5? We can easily find out the amount that is equal to rupees 100. So same thing we will do in this chapter. Listen carefully. Suppose someone will ask to find the length of the arc APB. Okay. APB. Length of the arc APB. So APB is what? It is the part of the circle. But कैसे निकालेंगे? तो आपने ध्यान देना, जब भी हमें circle का part निकालना हो तो हम हमेशा whole निकालेंगे. तो इसकी जो होल लेंथ होगी वो होगी 2πr, और उसके बाद फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई करेंगे. और हमें मालूम है सर्कल जो है मैक्सिमम कितने पीसेस में डिस्ट्रीब्यूटेड है, 360. ओके. और हर पीस को हम एक एंगल बोलते हैं थीटा, तो इसीलिए हम मल्टीप्लाई करेंगे किससे, फ्रैक्शन से, थीटा बाय 360. ओके, बात समझ में आ रही है. सपोज अगर हम एक एग्जांपल कंसीडर करते हैं, जैसे मान लें इसका रेडियस 7 सेंटीमीटर है और क्वेश्चन कह रहा है फाइंड द लेंथ ऑफ आर्क एटीएम. ओके, फाइंड द लेंथ ऑफ आर्क एटीएम एंड द एंगल बिटवीन दिस आर्क इज 90 डिग्री. ओके, देन कैसे पता करेंगे? सिंपली हम पता करेंगे the length of arc ATM is equal to the length of total circle, it means the circumference 2πr into part 90 by 360. okay, so 2 into 22/7 into radius is 7, aur ye ho jayega 1/4. okay, so ye simplify hoga, 2 2 ja 4, 7 se 7 jayega and 2 se 11, so 11 centimeter. okay, तो आर्क की लंबाई क्या आ जाएगी, 11 सेंटीमीटर. आई होप कि आप लोगों को बात समझ में आ रही होगी कि जब भी हमसे सर्कल के किसी पार्ट के बारे में बात की जाएगी तो उस कंडीशन में भी हम होल वैल्यू पता करेंगे और उससे मल्टीप्लाई करेंगे उस फ्रैक्शन का, उस पार्ट का, इन द फॉर्म ऑफ थीटा बाय 360, क्योंकि होल पार्ट क्या होगा, 360 पार्ट होगा. ओके, नाउ वी विल try to do some example related to this topic. So you can see what is the question. The circumference of a field is 220 meter. okay, find its radius and its area. तो यहाँ हमारे पास दिया हुआ है circumference. तो सबसे पहले आपने क्या पता करना है, आप चाहें तो एक रफ डायग्राम बना सकते हैं. उस रफ डायग्राम में एक सेंटर O ले लें, एक रेडियस R ले लें और सर्कमफ्रेंस जो कि दिया हुआ है 220 मीटर. ओके, नाउ वी नीड टू फाइंड द रेडियस एंड ऑल ऑफ यू नो द रिलेशनशिप बिटवीन द रेडियस एंड द सर्कमफ्रेंस. सो द सॉल्यूशन ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी 2πr इज इक्वल टू सी. ओके, वी कैन राइट लाइक दिस बिकॉज वी नीड टू फाइंड r, सो देयरफॉर आई हैव रिटन लाइक दिस. So what is the value of pi? 22/7 into r, and the value of c is 220. Now transpose these two values here. So r is equal to 220 into 7/22 into 1/2. okay, so 22 se ye 10 time mein cancel ho jayega, 2 se ye 5 time mein cancel ho jayega, so radius is 35 meter. okay, now the second part is to find the area. So what is the area? All of you know area is area of field is pi r square. So pi r square 22/7 into 35 into 35, so 7 5 ja 35, 22 5 ja 110 into 35. Now multiply
11 5 55 carry 5 11 3 33 and 5 38 मीटर स्क्वायर। ये याद रखना है आपको कि यूनिट है एरिया का हमेशा स्क्वायर में होगा, चाहे वो मीटर हो या सेंटीमीटर हो। ओके 3850। आई होप कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा होगा। नाउ दिस इज द सेकेंड एग्जाम्पल। द एरिया ऑफ ए सर्कुलर प्लॉट इज 346.5 मीटर स्क्वायर। Calculate the cost of fencing the plot, fencing of the plot at the rate of rupees 6 per meter. Okay, so listen carefully. Here we are talking about fencing. और fence किसको कराया जाता है, यानी घेरा किसको जाता है, border को। Okay, तो यहाँ पर आपने ध्यान देना है कि आपको perimeter को find out करना है, but दिया हुआ area है तो आपने relation निकालना है। आपको ये फेंसिंग कराना है, यानी इसके जो है कि बॉर्डर पे घेराव कराना है, इसके सरकमफ्रेंस पे। तो आपको सरकमफ्रेंस पता करना है, बट सरकमफ्रेंस पता करने के लिए हमारे पास होना चाहिए रेडियस, जो कि नहीं है। बट उस रेडियस से रिलेटेड एक वैल्यू हमारे पास है, जो कि एरिया है। एरिया क्या दिया हुआ है, एरिया आपका दिया हुआ है पाई आर स्क्वायर, विच इज़ इक्वल टू 346.5 मीटर स्क्वायर। ओके, तो हम लोगों ने एरिया को फाइंड आउट करना है। ओके, सो लेट्स सी कि एरिया किस तरीके से पता करेंगे। तो चलिए कैलकुलेट करते हैं। इसका मतलब सबसे पहला काम हमें रेडियस पता करना है, तो सॉल्यूशन करेंगे। यहाँ केवल आपको कंपैरिजन आना चाहिए कि आपको क्या फाइंड आउट करना है और उसमें कौन सी वेरिएबल अननोन है और उस अननोन वेरिएबल को कैसे फाइंड आउट करना है। ओके, तो आप लिख सकते हैं पहला पॉइंट आर पता करने के लिए, पाई आर स्क्वायर इज इक्वल टू एरिया, ठीक है, एरिया ऑफ सर्कल। सो पाई आर स्क्वायर इज इक्वल टू 346.5। सो आर स्क्वायर, ये पाई इधर चला जाएगा, सो 346.5 इंटू 22/7 आपका हो जाएगा 7/22। ओके, और ये स्क्वायर आप ट्रांसपोज करेंगे तो क्या होगा, रूट में हो जाएगा। सो 346.5 इंटू 7/22, आपने जो है कि इसको इवेल्युएट करना है, तो ये अप्रॉक्सीमेट 10.5 मीटर के आसपास आएगा। आप कैलकुलेट करके चेक कर लेंगे, ठीक है। तो आपको रेडियस पता चल गया, अभी आपने क्या पता करना है, सरकमफ्रेंस, देन आपको पता करना है रेट। ओके, तो रेट ऑफ फेंसिंग क्या होगा, सरकमफ्रेंस इनटू रेट पर मीटर। ओके, तो सरकमफ्रेंस आपका 2πr और रेट पर मीटर क्या है, ₹6। इवेल्युएट करें, 2 इंटू 22/7 इंटू 10.5 समथिंग। ओके, या इसे 105/10 भी आप लिख सकते हैं डेसिमल हटाकर, इंटू 6। इवेल्युएट करें, 7 × 1 = 7 एंड 7 × 5 = 35। ओके, देन 5 × 3 = 15, 5 × 2 = 10 एंड देन 2 से ये 2 कैंसिल। तो अभी आपने क्या करना है, इवेल्युएट करना है, ये 6 नहीं जाएगा, 6 रहेगा, ठीक है। अभी आपने इवेल्युएट करना है, तो इवेल्युएट करें, सो 22 × 6 = 18, तो ये आ जाएगा ₹18, 18 × 2 = 36, कैरी 3, 36 एंड 3 39, ₹396। ओके, तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा। आइए एक और एग्जांपल करते हैं। नाउ दिस इज अनदर एग्जांपल एंड द एग्जांपल इज The diameter of a cycle wheel is 28 cm. How many revolution will it make in moving 13.2 km? Okay.
So let's see. Very easy question. First of all, we will find कि एक व्हील एक पूरा चक्कर लगाने में कितना डिस्टेंस कवर करती है. जैसे मान लीजिए कि अगर व्हील है और इसका जो डायमीटर दिया है वो आपका 28 सेंटीमीटर है, तो रेडियस इसका हो जाएगा 14 सेंटीमीटर. और ये कोई पाथ है तो ये जो रोटेशन करेगा इस तरीके से, रिवोल्यूशन करेगा, ऐसे घूमेगा, तो ये कितना डिस्टेंस एक रिवोल्यूशन में कंप्लीट करेगा वो पता करते हैं सबसे पहले. सो डिस्टेंस कवर्ड इन वन रेवोल्यूशन, एक चक्कर में कितनी दूरी चलेगा, तो डेफिनेटली इसका एक सरकमफ्रेंस 2πr. सो 2 इंटू 22/7 इंटू 14. ओके, सो 7 टू जा 14, 2 टू जा 4, सो 88 सेंटीमीटर. ओके, सो नाउ यहाँ पे हमारी जो वैल्यू है वो सेंटीमीटर में है और यहाँ किलोमीटर में. सबसे पहले आपने किलोमीटर को सेंटीमीटर में बदलना है. सो डिस्टेंस 13.2 किलोमीटर कैन बी रिटन एज 13.2 इंटू किलोमीटर में हाउ मेनी मीटर, डेफिनेटली 1000 मीटर. ओके, एंड 1 मीटर में हाउ मेनी सेंटी 100 सेंटीमीटर. सो 132 एंड 5 टाइम 0 तो 1 डेसिमल, 4 टाइम 0 हम लगाएंगे सेंटीमीटर. ओके, अब निकाल लेते हैं नंबर ऑफ रेवोल्यूशन. नंबर ऑफ रेवोल्यूशन इज इक्वल टू डिस्टेंस बाय सरकमफ्रेंस. ओके, डिस्टेंस टोटल डिस्टेंस बाय कैपिटल डी से मैं इसे रिप्रेजेंट, सरकमफ्रेंस ऑफ द व्हील. ओके, सो 132,000,000 बाय 88. अभी आपने इसे सिंप्लीफाई करना है तो सिंप्लीफाई करेंगे तो अप्रॉक्सीमेट 15,000 रिवोल्यूशन के बराबर आएगा. ओके, आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा. थोड़ा कैलकुलेशन है तो आपको करना पड़ेगा. तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय.